हाय गाइस, ये है चिंकी और पिंकी। ये दोनों बताएंगे आपको कि हमें रेलवे स्टेशन में कौन कौन सा काम करना है। चलिए चलते हैं रेलवे स्टेशन में। ये है मिस्टर डिसूजा, ये सबके लिए टिकट देती है। चलिए पैसेंजर, जल्दी से टिकट लेने आ जाओ। कौन जाना है? कौन जाना? अच्छा, आपको म्यूजिक पापा जाना है, तो चलिए मैं चेक करके बताती हूँ। ओह यस, आपके लिए टिकट तैयार है। आप चलिए ले लीजिए अपने 2 रुपीज एंड 10 रुपीज। चलिए, आपके फ्रेंड्स हो गए, आप बहुत चालाक हो। चलो, आपके पास रेड टिकट जाएगा तो आपको रेड वाले डब्बे में बैठना है, ठीक है? तो चलिए, थैंक यू। ओके, आपको कहाँ जाना है? मेरे को जाना है जिम। ओके, मैं चेक करके बताती हूँ जिम का क्या चार्जेस लगेगा। तो चलिए, आपके लिए जिम का टिकट तैयार है। आप कैश देंगे? ओके, आप कैश दे दीजिए, कोई बात नहीं। आपका टिकट मैं तैयार करती हूँ। आपको ब्लू टिकट मिलता है, आप ब्लू डिब्बे में बैठिएगा। ओके बाय। आपको कहाँ जाना है? मेरे को भी अम्यूजमेंट पार्क जाना है। ओके, चेक करके बताती हूँ। चलिए, आपके लिए भी ठीक आप स्वाइप करेंगे? ओके, कार्ड स्वाइप करेंगे तो चलिए करते, मशीन में लगाती हूँ मैं आपका। ओके, चलिए आपके $1 बनते हैं, मैंने कार्ड स्वाइप कर दिया है आपका। ओके, चलिए आपका भी टिकट तैयार है। ओके, 1 मिनट अभी देती हूँ, थोड़ा रुकिए, अभी बन रहा है। ओके, आपका ग्रीन टिकट तैयार है, आप ग्रीन डिब्बे में बैठिएगा। ओके बाय। अच्छा, आपको कहाँ जाना है मैडम? हमको जाना है साइंस लैब। ओके, आपको साइंस लैब जाना है तो उसके लिए भी तैयार करती हूँ मैं टिकट। ओके, आपका टिकट तैयार है, भी बन रहा है आपको। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए, आपका येलो टिकट है, आप चाहिए और येलो डिब्बे में बैठिएगा। ओके, ट्रेन आ गई, पैसेंजर आप रेडी हो फिर डिब्बे में बैठने के लिए? ओके, सब तैयार है। ओके, आप अपने अपने डिब्बे में बैठिए। चलिए, रेड डिब्बे में, आप ब्लू डिब्बे में और आप ग्रीन डिब्बे में बैठेंगे। ओके, चलिए, ट्रेन चलने को तैयार है। चलिए, अब हम चल रहे हैं। ओह, रास्ते में पत्थर आ गए। ओहो, जल्दी से हटा दीजिए इनको, इतने सारे पत्थर हैं। हे, पत्थर आ गया, चलो हटाओ। चलो चलो चलो, हम गुफा से जा रहे हैं। अरे बहुत पत्थर आ गए, हटाओ जल्दी से। ये हम पुल के ऊपर से जा रहे हैं और पत्थर आ रहे हैं बीच में। चलो, अब हम दूसरी जगह आ गए, पत्थर हटा दिए सारे। भीड़ आ गई। जल्दी से, किसकी भीड़ है? अरे चलो, अभी हटाता हूँ। अरे जल्दी हटाओ, ट्रेन रुकती नहीं है किसी के लिए। ओके, चलो चले हम। वाओ, ये क्या आ गया? अरे इसको, ओहो, पटरी तो टूट गई है। चलो इसे जोड़े, ये जुड़ गई। चलो अब हम आगे चले। वाओ, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हम आगे निकल गए हैं। अब तो अब ये किसका स्टेशन है? अबे अम्यूजमेंट पार्क आ गया है। अम्यूजमेंट पार्क किसको उतरना था? मुझे। ओके बाय, थैंक यू, मैं जा रहा हूँ। अरे मुझे नहीं उतरना यहीं पर। ओके उतरो, बाय बाय। चले भाई तो, ओहो, बारिश हो रही है। वाओ, अब नेक्स्ट स्टेशन किसका है? ये जिम आ गया है। जिम किसको जाना है? मुझे जाना। ओके बाय। अब हम चली ट्रेन चली भाई। अब नेक्स्ट स्टेशन आ गया। ओह, एयरपोर्ट किसका करना है?